दोस्तों हम लोग फिर से आ चुके एक नया वीडियो लेके। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज के वीडियो में क्या है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हमारे पास कुछ सामान आ चुका है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। ये हमारा एक कंप्यूटर जो पीसी असेंबल होगा दोस्तों, उसका कुछ सामान आ गया है। तो आज हमारा एक पीसी असेंबल होगा दोस्तों, तो उसके लिए ये आज वीडियो बनाएंगे हम लोग। तो चलिए पहले आप लोग देख लीजिए क्या क्या सामान है इसमें। गीगाबाइट का मदरबोर्ड दोस्तों, गीगाबाइट का ग्राफिक्स कार्ड है, जेब्रोनिक्स का पावर सप्लायर है दोस्तों, HP का कीबोर्ड कॉम्बो है, जेब्रोनिक्स का स्क्रीन है दोस्तों, i5 प्रोसेसर है इसमें, और भी बहुत कुछ है दोस्तों। तो सब डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों आप लोग देख लीजिए। और ये है दोस्तों फॉक्सिन का चेचिस। तो जो चलिए दोस्तों इसको निकालते हैं। ये दोस्तों चेचिस हमारा निकल चुका है, आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। इसका जो डिज़ाइन है दोस्तों वो बहुत ही बढ़िया, अभी खोल के दिखाते हैं आपको। ये देखिए दोस्तों इसका डिज़ाइन काइंड ऑफ दोस्तों, आप लोग ये लगेज जैसा ऊपर से हैंडल भी दिया हुआ है इसको पकड़ने के लिए। आप लोग एक बार इसका डिज़ाइन देख लीजिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया यूनिक डिज़ाइन है दोस्तों प्राइस रेंज के हिसाब से, और बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है दोस्तों। पावर बटन में भी डिज़ाइन दिया हुआ है दोस्तों, आप लोग साइड में भी थोड़ा सा क्लास दिया हुआ है ताकि देख सके। अंदर ये रेड कलर का ग्रिल दिया हुआ है दोस्तों, वो वहाँ से में भी फैन जो है उसमें लाइट जलता होगा, एक ही कलर का, आप लोग देख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया है दोस्तों इसका चेचिस, तो आप लोग देख लीजिए। तो चलिए दोस्तों चेचिस को खोल लेते हैं, बाकी अंदर का हिस्सा देखते हैं। अभी दोस्तों एक पंखा लगा हुआ है उधर, और यहाँ पे नीचे एक पंखा लगा है, बाकी सब वायर है दोस्तों यहाँ पे। तो अभी हम लोग पहले अपना मदरबोर्ड रेडी करेंगे, तो देख लेते हैं पहले ये बोर्ड हमारे, इसको सुला देते हैं यहाँ पे। अभी हम लोग प्रिपेयर करेंगे हमारा मदरबोर्ड पहले। तो दोस्तों हमारा जो मदरबोर्ड है वो है गीगाबाइट का। तो दोस्तों हमारा जो मदरबोर्ड है वो है गीगाबाइट का H610M HDDR4। तो दोस्तों ये जो मदरबोर्ड है वो DDR4 वर्जन है रैम। इसका जो फीचर्स है दोस्तों, ये सपोर्ट इंटेल कोर 14, 13 एंड 12 प्रोसेसर। इसमें डुअल चैनल EC अनबफरेबल DDR4 है दोस्तों। इसमें 6+1+1+ हाइब्रिड डिजिटल VRM डिज़ाइन है दोस्तों। NVMe PCIe 3.04 M2 है दोस्तों। और हाई क्वालिटी ऑडियो कैपेसिटर एंड ऑडियो नॉइस गार्ड है दोस्तों इसमें। मतलब देखा जाए तो टोटली ये दोस्तों बहुत ही बढ़िया एक मदरबोर्ड है। स्मार्ट फैन 6 फीचर्स मल्टी टेम्परेचर सेंसर दिया हुआ है दोस्तों इसमें, देखा जाए तो मदरबोर्ड के बारे में तो बोल दिए। तो चलिए अभी बाकी देखते हैं दोस्तों इसमें क्या लगेगा। तो ये है दोस्तों हमारा इंटेल कोर का i5 प्रोसेसर। आप लोगों को पता ही है दोस्तों i5 प्रोसेसर कितना बढ़िया प्रोसेसर होता है। इसके साथ एक इंटेल का फ़ैन भी आया हुआ है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। इसका वेट भी बहुत ही भारी है दोस्तों, और फैन का डिज़ाइन आप लोग देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया है, वो भी इंटेल का है। वो रहा दोस्तों हमारा प्रोसेसर निकल चुका है। अभी इसको मदरबोर्ड में फिट करेंगे। पहले ये सब हटा देते हैं। ये हमारा रैम, और ये रहा दोस्तों हमारा NVMe। दोस्तों ये हमारा क्रूशियल का NVMe है दोस्तों। तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। ये खोल दिए हैं दोस्तों, लोग देख सकते हैं। ये 500 GB PCIe दोस्तों है, M.2 SSD। तो ये रहा दोस्तों वो SSD, इसको यहाँ पे लगा देते हैं हम लोग। लगाने का भी बहुत अच्छा ग्रिप दिया हुआ दोस्तों, यहाँ से प्लग कर देंगे इसको, और ये यहाँ पे ये दोस्तों यहाँ पे अटक चुका है इजीली। तो चलिए अब इसको हटा देते हैं। अब दोस्तों आने वाला है रैम। तो दोस्तों अब हम लगाने वाले हैं प्रोसेसर। तो चलिए देख लीजिए, ये हमारा इंटेल का i5 प्रोसेसर है दोस्तों।
पहले देख लेते हैं ठीक से कहाँ से लगेगा। यहाँ पे इसको रख दिए, तो ये लगा देंगे दोस्तों, यहाँ पे लॉक हो जाएगा। तो हमारा प्रोसेसर भी लग चुका है दोस्तों, इंटेल का i5 DDR4 ये मदरबोर्ड। ऊपर का जो फैन है दोस्तों प्रोसेसर का, वो उसको लगा लेते हैं। ये फैन भी दोस्तों इंटेल की तरफ से आया हुआ है, मतलब प्रोसेसर के साथ ही है दोस्तों ये फैन। ये दोस्तों लोग बैक से देख लेंगे कि चारों तरफ से लगा है कि नहीं फैन ठीक से, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगा फिर। अब इसको प्लग कर देते हैं दोस्तों फैन को भी। यहाँ पे दोस्तों फैन को प्लग कर देंगे। ये फैन प्लग हो चुका है दोस्तों, और ये हमारे पास आ चुका है रैम। तो दोस्तों ये हमारा वेंजेंस का LPX 16GB DDR4 रैम है। तो चलिए अब इसको खोल लेते हैं। इसको मदरबोर्ड में लगा देंगे दोस्तों। इसका दोस्तों 16GB साइज है, लेकिन ये वर्किंग एट 32,000 मेगाहर्ट्ज स्पीड में चलता है दोस्तों ये। इसका जो कंपेटेबल मॉडल्स दोस्तों है वो इंटेल का 100 सीरीज, 200 सीरीज और 300 सीरीज, या फिर इंटेल का X299 में भी, इंटेल i7 सब में चलेगा दोस्तों ये। तो अब इसको हम फिक्स करेंगे दोस्तों चेचिस में। हमारा ऑलमोस्ट मदरबोर्ड रेडी हो चुका है, बाकी अब इसको फिक्स करना है। यहाँ पे लगा देते हैं दोस्तों हम लोग। पहले इसको ठीक से फिक्स कर लेते हैं दोस्तों, फिर हम लोग मदरबोर्ड फिक्स करेंगे। तो चलिए दोस्तों अब मदरबोर्ड लगाते हैं। तो चलिए दोस्तों अब मदरबोर्ड अंदर फिक्स कर लेते हैं। तो इसको फिक्स करेंगे दोस्तों हम लोग, आप लोग देख लीजिए। स्क्रू देके दोस्तों इसको टाइट कर देंगे लोग धीरे धीरे। पहले देख लेते हैं दोस्तों हम लोग, एक बार देख लीजिए। CPU हमारा ऑलमोस्ट, मदरबोर्ड हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है दोस्तों। कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, देख लीजिए। देखिए हम लोग सब कुछ फिक्स कर लेते हैं दोस्तों पहले। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा मदरबोर्ड फिक्स हो चुका है। अब इसको मतलब जो वायर है दोस्तों वो सब हम लोग धीरे धीरे पहले ठीक कर लेंगे, उसके बाद इसको लगाएंगे एक एक वायर कहाँ पे लगेगा, एक एक प्लग में प्लग इन कर देंगे एक जगह में हम लोग वायर। हम लोग ठीक कर लेंगे कि कहाँ से लेना है, कहाँ से इसको लगाएंगे घुसाएंगे दोस्तों, उस हिसाब से पहले वो एडजस्ट कर लेंगे हम लोग। उसके बाद इसको एक एक वायर दोस्तों हम लोग प्लग करेंगे कहाँ पे क्या लगेगा। तो चलिए दोस्तों हमारा अभी प्लगिंग स्टार्ट हो गया है।
तो धीरे धीरे हम लोग सब जो वायरिंग होता है मदरबोर्ड का वो हम लोग कर लेते हैं पहले। जो बटन्स है दोस्तों सब कुछ प्लग करना पड़ता है, तो दोस्तों हम लोग एक एक करके सब प्लग कर लेते हैं। असेंबल कर लेंगे पीछे की तरफ से, बाहर की तरफ से, दोस्तों अंदर की तरफ से जो है वो पहले ठीक कर लेंगे हम लोग। और ये रहा दोस्तों हमारा ज़ेब्रॉनिक्स का दोस्तों पावर सप्लायर। तो आप लोग देख सकते हैं ब्लैक कलर में है टोटली। अब इसको यहाँ पे सेट करेंगे दोस्तों हम लोग। ज़ेब्रॉनिक्स का है। चलिए अब दोस्तों इसको लोग चेजेस में फिक्स कर लेंगे। पहले सब वायर को पोजीशन देख लेते हैं, खोल लेते हैं दोस्तों। उस हिसाब से हम लोग इसी में इसको लगा के वायरिंग करेंगे। दोस्तों इसका वायर का लेंथ बहुत ही बड़ा दिया रहता है, क्योंकि अभी का जो पीसी आ रहा है दोस्तों वो थोड़ा बड़ा होता है और मदरबोर्ड भी बहुत बड़ा होता है, तो दोस्तों छोटा हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा। इसलिए अभी एसएमपीएस में बहुत बड़ा बड़ा वायर दिया जाता है। पीसी बन रहा है दोस्तों, ये टोटली बजट पीसी है। 60,000 के अंदर ये बन रहा है, बहुत ही बढ़िया बन रहा है दोस्तों ये पीसी। i5 इसका प्रोसेसर है, इसमें ग्राफिक्स कार्ड लगेगा GTX का, GeForce GTX लगेगा दोस्तों। चलिए पहले वायरिंग कर लेते हैं, फिर बाकी डिटेल में आते हैं हम लोग। वायर को एडजस्ट कर लेंगे दोस्तों, मतलब जहाँ से इजीली आएगा, ज़्यादा दिखेगा नहीं दोस्तों, उस हिसाब से हम लोग वायर को एडजस्ट कर लेंगे अपने हिसाब से। तो मदरबोर्ड में प्लग कर देंगे। दोस्तों ऑलमोस्ट हमारा वायरिंग कंप्लीट हो चुका है। अभी हम लोग कहेंगे ग्राफिक्स कार्ड दोस्तों, तो उसका जगह बना रहे हैं यहाँ पे। तो ये जो हमारा ग्राफिक्स कार्ड है दोस्तों, ये गीगाबाइट का है, गीगाबाइट GeForce GTX। इसका जो कोर क्लॉक है दोस्तों वो 1650 मेगाहर्ट्ज में चलता है। इसका मेमोरी साइज 4GB है दोस्तों, और इसका मेमोरी साइज GDDR6 है। इसका वाइंड फोर्स कूलिंग सिस्टम 90 mm यूनिक ब्लेड फैन है दोस्तों इसमें। तो देखा जाए तो ये बहुत ही बढ़िया एक क्वालिटी ग्राफिक्स कार्ड है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं इसका लुक, इसका फैन का ब्लेड का लुक दोस्तों बहुत ही बढ़िया दिया हुआ है। लुक वाइज बहुत ही खतरनाक लगता है दोस्तों देखने में ये। तो चलिए दोस्तों अभी हम लोग ये ग्राफिक्स कार्ड मदरबोर्ड में फिक्स करेंगे। आप लोग देख लीजिएगा दोस्तों। ये यहाँ पे फिट हो जाएगा। ये गीगाबाइट का है ग्राफिक्स कार्ड।
ये दोस्तों हमारा ग्राफिक्स कार्ड भी फिक्स हो चुका है मदरबोर्ड पे। इसको कस दिए हैं दोस्तों नट से। थोड़ा सा जो वायरिंग बचा हुआ है दोस्तों वो कर लेते हैं हम लोग। तो दोस्तों हमारा पीसी ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अब चलते हैं हमारे जो मॉनिटर है उसके पास। तो दोस्तों ये है हमारा मॉनिटर ज़ेब्रॉनिक्स का S22A ज़ेब S22A प्योर पिक्सल है दोस्तों, अल्ट्रा स्लिम है, VGA इसमें फुल HD डिस्प्ले है दोस्तों। लोग देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया एक मॉनिटर है दोस्तों ये। तो अभी इसका अनबॉक्सिंग करेंगे, पहले आप लोग देख लीजिए। चलिए इसको खोलते हैं। ये रहा दोस्तों हमारा मॉनिटर निकल रहा है। ये कुछ एक्सेसरीज और कुछ वायर्स दिया हुआ है दोस्तों। स्टैंड है, कुछ वायर्स है दोस्तों, पावर वायर्स है। और ये रहा दोस्तों हमारा मॉनिटर। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हमारा मॉनिटर मतलब ऑलमोस्ट बॉर्डरलेस है दोस्तों, एकदम देखने में बहुत ही स्लिम है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया है। पीछे बहुत सारा स्विच दिया हुआ है दोस्तों, VGA केबल दिया हुआ है, HDMI पोर्ट दिया हुआ है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ऑन ऑफ, नेक्स्ट, मेनू बटन सब कुछ दिया हुआ है दोस्तों। स्पीकर भी दिया हुआ है मॉनिटर पे, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए स्टैंड फैन लगा के हम लोग सेट कर लेते हैं पहले इसको। दोस्तों ये हमारा सेट हो चुका है। अभी इसका पावर केबल निकालते हैं। देखिए दोस्तों एकदम बॉर्डरलेस है दोस्तों, ये देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। HDMI केबल है दोस्तों। तो अब CPU को ऑन करेंगे दोस्तों, देखेंगे ये ऑन है कि नहीं दोस्तों, मतलब जो सेट किए हैं वो ठीक है कि नहीं। सेटिंग, वायर का सेटिंग सब कुछ मॉनिटर में लगा के सब कुछ देखेंगे दोस्तों हम लोग पहले। तो चलिए अब मॉनिटर हम लोग लगा लिए, यहाँ पे प्लग इन कर ले दोस्तों HDMI केबल। सब कुछ रेडी कर लेते हैं दोस्तों हम लोग। दोस्तों हमारा CPU ऑन हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं लाइट जल रहा है, ये मॉनिटर पे ऑन हो चुका है दोस्तों। ये हमारा अल्ट्रा ड्यूरेबल, ये दोस्तों गीगाबाइट का देखिए इतना ब्यूटीफुल लग रहा है दोस्तों। चेजेस वो रेड कलर का ग्रिल, वहाँ पे लाइट जल रहा है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है दोस्तों दिखने में। तो चलिए अब इसमें विंडोज़ डाल लेते हैं, इसको रेडी कर लेते हैं दोस्तों हम लोग। आपको वो भी दिखाते हैं कैसे ये सब रेडी करते हैं हम लोग, आप लोग देख लीजिए।
तो दोस्तों हमारा पीसी ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, ऑलमोस्ट क्या टोटली रेडी हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और दोस्तों हम लोग पीसी भी असेंबल करते हैं, हम लोग के साथ कांटेक्ट कीजिए दोस्तों। अगर आपको गेमिंग पीसी या फिर नॉर्मल पीसी, ऑफिस पीसी जो भी चाहिए दोस्तों, हम लोग सब रेडी करके देंगे। आप हम लोग से कांटेक्ट कीजिए, हम लोग सब डिटेल आपको दे देंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। और हमारा नंबर और कॉन्टैक्ट डिटेल्स हम लोग डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। हम लोग के साथ कॉन्टैक्ट कीजिए दोस्तों पीसी बिल्ड करने के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।